तीन ऐसे पक्षी जिन्हें इंजीनियर पक्षी भी कहते हैं। नंबर 1, हमिंग बर्ड। इस पक्षी जितना दिखने में आकर्षित है उतना ही सुंदर इसका घोंसला। इस पक्षी का घोंसला 4 से 5 इंच में बना रहता है और ये दुनिया का सबसे छोटा पक्षी माना जाता है। नंबर 2, पाया गोरा पक्षी अपना घोंसला पेड़ की लटकती टहनी पर बनाता है जिसका आकार एक लालटेन की तरह होता है। ये ज्यादातर हरियाली क्षेत्र में रहना पसंद करते हैं। इन पक्षी द्वारा बनाया गया घोंसला लोगों को बहुत ज्यादा आकर्षित करता है। नंबर 3, ब्राउन पक्षी। ये पक्षी विदेश में ज़्यादातर पाया जाता है, भारत में कम मात्रा में ही पाया जाता है। ये पक्षी अपना घोंसला आधुनिक तरीके से घास के सूखे तिनकों से बनाया जाता है। ये घोंसला सब पक्षी के घोंसलों से अलग होता है, इसलिए इसे इंजीनियर पक्षी कहा जाता है।